अगर आपके बच्चे को भी कफ़ एंड कोल्ड हुआ है तो आप ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करिएगा। मैंने ली हैं 6 से 7 लहसुन की कलियाँ और थोड़ी अजवाइन। अब उसे हम सरसों के तेल में उसे गुनगुना गर्म होने देंगे और उसके बाद में इसमें थोड़े लहसुन और जो हमने अजवाइन ली थी वो डालेंगे और तब तक इसे अच्छे से गर्म करेंगे जब तक कि ये लहसुन की कलियाँ और अजवाइन थोड़ा लाइट ब्राउन नहीं हो जाते हैं। अब इसे हम छान लेंगे और छानने के बाद गुनगुना ही बच्चे के सीने पे और हथेलियों पर और पैर के तलवों पर लगाकर सुलाएं।